भाई इन पंछियों की आवाज सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। सबसे पहले लायर बर्ड। भाई इसकी आवाज सुनकर आपको ऐसा लगेगा जैसे कोई छोटा बच्चा रो रहा हो। नेक्स्ट सोवेल। भाई इसकी आवाज सुनकर तो ऐसा लगता है जैसे कोई AK-47 चला रहा हो। एंड भाई लास्ट लून। भाई इसकी आवाज जिसने भी रात में जंगल में अकेले में सुन ली तो उसकी उस समय की हालत बता पाना मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि ये है वो आवाज।